मैड ब्लॉगर चैनल में आपका स्वागत है। वेलकम टू मैड ब्लॉगर चैनल। पहले मैं प्रयोग करता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ। हमें सर्दी, जुकाम, खांसी, बलगम और साइनोसाइटिस होता रहता है, क्योंकि ये एक वायरल इन्फेक्शन है। मतलब वायरस द्वारा संक्रमण किया जाता है। सर्दी, जुकाम, खांसी, बलगम और साइनोसाइटिस साल भर होता रहता है। इसे बचने का उपाय है षडबंधु तेल और आयुर्वेद या जड़ी बूटी वाला कफ सिरप। ये देखिए, ये रहा षडबंधु तेल। ये है आपका षडबंधु तेल। ये रहा आप षडबंधु तेल। आप किसी भी कंपनी का षडबंधु तेल ले सकते हैं। ये रहा आपका षडबंधु तेल। ये रहा आपका षडबंधु तेल। आप किसी भी कंपनी का षडबंधु तेल ले सकते हैं। और ये रहा कफ सिरप या खांसी का सिरप। ये रहा आपका कफ सिरप, खांसी का सिरप। आप किसी भी आयुर्वेदिक कंपनी का ले सकते हैं। जड़ी बूटी वाला कफ सिरप होना चाहिए। ये रहा आपका कफ सिरप। आप किसी भी कंपनी का षडबंधु तेल ले सकते हैं। और खांसी सिरप में आप किसी भी आयुर्वेद कंपनी का कफ सिरप ले सकते हैं। जड़ी बूटी वाला कफ सिरप से बहुत लाभ मिलता है। षडबंधु तेल और खांसी के सिरप कैसे लेना है? ये देखिए, ये षडबंधु तेल है। इसको आप आधा ड्रॉपर, जितना आप देख रहे हैं उतना दोनों नाक में थोड़ा थोड़ा आपको डालना है। दिन में 4 बार, सुबह, दोपहर, शाम को और रात को सोने से पहले। दोबारा मैं बता रहा हूँ। षडबंधु तेल को आधा ड्रॉपर दिन में 4 बार नाक मतलब नोज में डालना है। मतलब सुबह, दोपहर, शाम और रात को सोने से पहले। ये ड्रॉपर का आधा ड्रॉपर दोनों नाक या नोज में थोड़ा थोड़ा डालना है। ये आधा ड्रॉपर जो है, थोड़ा थोड़ा दोनों, आधा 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 करके, ये आधा ड्रॉपर को थोड़ा थोड़ा करके दोनों नाक में डालना है। षडबंधु तेल से नाक साफ होता है और अच्छी तरह से साफ हो जाता है षडबंधु तेल से नाक। षडबंधु तेल से नाक साफ रहता है। ये देख ये देखिए, ये रहा कफ सिरप। इसे 2 ढक्कन दिन में 4 बार सेवन करना है, मतलब पीना है। ये जो ढक्कन है, इसमें 2 ढक्कन दिन में 4 बार इसको पीना है। सुबह, दोपहर, शाम को, रात को सोने से पहले 2 ढक्कन। आप इसमें 3 ढक्कन भी आप ले सकते हैं। 2 या 3 ढक्कन। इस ढक्कन में दिन में 4 बार, सुबह, दोपहर, शाम को और रात को सोने से पहले आपको लेना है।
मगर उससे पहले आप षड़बंदी तेल को आधा ड्रॉपर दोनों नाक में पहले डालना है। वो भी षड़बिंदु तेल भी दिन में 4 बार आपको नाक में डालना है। उसके बाद आप खांसी का सिरप दिन में 4 बार आपको लेना है। इस ढक्कन में, ये आपका बोतल का ढक्कन है, ये जो बोतल है खांसी के सिरप का उसका ढक्कन है। इस ढक्कन में आपको दिन में 4 बार लेना है। कफ सिरप से खांसी और बलगम ठीक हो जाता है। षड़बंदी तेल और आयुर्वेदिक कफ सिरप से पुराना सर्दी, जुकाम, खांसी और साइनसाइटिस ठीक हो जाता है। नाक या नोज को हरदम साफ रखें। नाक या नोज को साफ रखने के लिए 2 महीने में एक बार षड़बिंदु तेल को नाक या नोज में डालिए, दिन में 4 बार 2 दिन के लिए, तो इससे नाक साफ रहेगा। साइनसाइटिस के वजह से मेरा सर्दी, जुकाम, खांसी और बलगम ठीक नहीं हो रहा था। मैंने षड़बंदु तेल आयुर्वेदिक कफ सिरप का प्रयोग किया, उसे मुझे बहुत आराम मिला। उसके बाद मैं 2 महीने में एक बार 2 दिन तक नाक या नोज में दिन में 4 बार षड़बंदु तेल डालता हूँ, जिससे नाक या नोज साफ हो जाता है और मुझे आराम मिलता है। आप भी षड़बंदु तेल और आयुर्वेदिक कफ सिरप का लाभ उठाइए। पहले मैं प्रयोग करता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ। आपका शुभचिंतक, मैड ब्लॉगर।